दोस्तों, मैं यश राज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके इस नए YouTube चैनल अनप्रेसिडेंटेड ज्ञान पर। दोस्तों, आप लोगों ने भी बहुत बार ट्रेन से सफर किया होगा और ट्रेन चलने के दौरान आपको भी पटरियों से आवाज सुनाई देती होगी। क्या आपको पता है कि ये आवाजें और ट्रेनों में वाइब्रेशन क्यों होती है? अगर आपको नहीं पता तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि जब ट्रेन चलती है तो पटरियों से वाइब्रेशन और आवाजें क्यों आती है। इस वीडियो में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जिनके कारण ऐसा होता है। चलिए बिना समय बर्बाद किए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जर्मनी, चीन, जापान, यूरोप, फ्रांस, ये सभी हाई स्पीड ट्रेनों के मामले में सबसे आगे है। ट्रेनों में वाइब्रेशन और अनवांटेड साउंड को कम करने की कला में माहिर है। ऐसे देशों में ट्रेनों की वाइब्रेशन और अनवांटेड साउंड को कम करने का मुख्य कारण है वहाँ के पटरियों की बेहतर डिजाइन और मजबूती। उनके ट्रेनों की डिजाइन भी काफी अलग होती है, एरोडायनामिक डिजाइन होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इंडियन रेलवे में कोच में वाइब्रेशन और पटरियों से आवाज आने के पीछे बहुत सी कारण है। पहला कारण तो पटरियों की खराब स्थिति है, जो कि फ्लैट नहीं होते और इनके बेस ज्यादा मजबूत नहीं होते, जिसके कारण हमेशा ट्रेन के चलने पर ऊपर नीचे होते रहते हैं। ऐसे पटरियों पर अगर हाई स्पीड ट्रेनों को भी चलाया जाए तो भी वाइब्रेट और आवाज करने लगेंगे। इसका मुख्य कारण पटरियों की खराब स्थिति है। दूसरा कारण यह है कि जहाँ पर दो पटरियों को जोड़ा जाता है वे एक समान नहीं होते हैं। उनके बीच का गैप जो होता है उसमें दोनों पटरियाँ थोड़ा ऊपर नीचे होती है, जिसके कारण ट्रेन के चलने पर वाइब्रेशन और आवाज होती है। तीसरा कारण यह है कि हमारे इंडियन रेलवेज के ट्रैक काफी जगहों पर मुड़ा हुआ है, मतलब कर्व है। इसके कारण कोच एक दूसरे पर रोल होते हैं और इससे आवाजें आती है। चौथा कारण यह है कि कोच की जो बोगी होते हैं उसमें स्प्रिंग कॉइल सस्पेंशन का इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण पूरी तरह से भरी कोच से ज्यादा वाइब्रेट और आवाज खाली कोच करती है। दोस्तों, ये कुछ कारण थे जिसके कारण ट्रेन के चलने पर पटरियों से आवाज आती है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये जानकारी जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, और अगर आपने चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू फॉर गिविंग योर प्रीशियस टाइम। जय हिंद।